last topic of human eye, and that is scattering of light. Scattering of light. This is the last topic of human eye. What do you mean by scattering of light? We will understand all the things one by one. Here you can see that I have drawn some pictures for you. We will cover these diagrams also one by one. First of all, we have to understand what do you understand by the word scattering. Scattering of light. Light means white light, and you know white light is a light that consists all the seven colors. You know, I hope you have remembered Vibchor, V-I-B-G-Y-O-R. Violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. That means the light that we are getting from the sun consists of all the seven colors, and mixture of seven colors forms white light. So this is the light we are talking about. That means white light, scattering of white light. So first of all, the word scattering means spreading. Spreading of white light. That means we have to study how light scatters or how light spreads. So scattering of light means spreading of white light by the particles present in the atmosphere of the earth. And you know, I have told you in the last video also, in our atmosphere there are particles like dust particles, water droplets, smoke particles, and these particles are known as colloidal particles. So spreading of white light, yeah, scattering of white light, when light falls, yeah, light strikes with these particles is known as scattering of light. So I am writing the definition for you. Scattering is spreading of light into different directions when it strikes with dust particles, water droplets and smoke particles. Is known as scattering of light. So students, I want to tell you ki scattering is the process, yeah, scattering is the spreading of light when light strikes with, that means jab light in dust particles se, water droplets se jab takrati hai, jo light sun se aa rahi hai, in between its path, when these light rays strikes with these particles, these light rays spread into different directions. Here you can see that these are the, I have drawn a diagram for you, these are the light rays which are coming from the sun. Here are some dust particles, water droplets, smoke particles known as atmospheric particles. That means these particles are present in the earth's atmosphere. When these light rays strikes with these atmospheric particles, these light rays spreads into different directions, and the scattered light, that means the light rays which spread into different directions after striking with these atmospheric particles is known as scattered light. So I hope aap samajh gaye hoge. Whenever light strikes with atmospheric particles, it spreads into different directions, and that light is known as scattered light. Matlab jo light different directions mein bikhar jati hai, us light ko hum bolte hain then scattered light. So scattering of light is the phenomena of spreading of light into different directions when it strikes with atmospheric particles. So this is the definition of, and this is
what you understand by the scattering of light. So, अब हमें ये समझना है कि क्या ऐसा होता है और we can say what is the cause of this scattering of light या फिर ये जो scattering of light है वो किसके ऊपर depend करता है. Scattering कम होगी मतलब क्या होता है कि कई ऐसे कलर्स हैं जो कम स्कैटर करते हैं, जैसे रेड कलर है, रेड कलर सबसे कम स्कैटर करता है, लेकिन जैसे ब्लू कलर है वो सबसे ज्यादा स्कैटर करता है. मतलब जो लाइट आती है व्हाइट लाइट में सातों कलर है, लेकिन जो सबसे ज्यादा बिखरने वाला कलर है, जो डिफरेंट डायरेक्शन में स्कैटर कर जाता है, ब्लू इज मोस्ट स्कैटर्ड कलर. लेकिन जो वहीं पे दूसरा अगर एग्जाम्पल ले तो जो रेड कलर है वो सबसे कम स्कैटर होता है. तो किसके ऊपर ये स्कैटरिंग का जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है वो किन किन चीजों पे डिपेंड करता है एंड व्हाट इज द वी कैन से कि व्हाट इज द एक्सटेंट ऑफ स्कैटरिंग, कि स्कैटरिंग किसमें कम होगी किसमें ज्यादा होगी. तो अब हमें उसको समझना है. सो इसको रब कर देती हूँ. सो scattering of light depends on students, this is the most important topic from the exam point of view. So make a note of each and every point, this is very important. So now I'm discussing, we have discussed what is scattering, now we will discuss scattering of light depends on, मतलब जो light जो है scatter हो रही है white light into different directions, वो किस किस चीज पे depend करती है. First ये depends on the size of atmospheric particles. I hope आप समझ के होंगे कि जिन particles से ये light स्ट्राइक हो रही है, जिनके जिनके ऊपर आके टकरा रही है, जिनसे टकरा रही है, उनका साइज क्या है, साइज ऑफ द एटमोस्फियरिक पार्टिकल्स. सो फर्स्ट स्कैटरिंग ऑफ लाइट डिपेंड्स ऑन फर्स्ट फैक्टर इज ऑन द साइज ऑफ एटमोस्फियरिक पार्टिकल्स, कि जो एटमोस्फियरिक पार्टिकल्स है उनका साइज क्या है. सेकेंड इज वेवलेंथ ऑफ लाइट, wavelength of light. That means जो भी sun से जो lights आ रही है उनकी जो different colors है, sun से जो light आ रही है that is white light and that white light consists of 7 colors. So what is the wavelength of these colors? जिसकी wavelength ज्यादा होगी वो कम scatter करेगा या ज्यादा scatter करेगा. So second factor is wavelength of the light. That means the light that is coming from the sun and strikes to these atmospheric particles, what is the wavelength of that light. So scattering of light depends on two things, on the size of atmospheric particles and second is wavelength of light. We will understand how. I have told you, suppose you know light travels in the form of wave as well. सपोज ये एक लाइट है, ये दूसरी लाइट है जो कि वेव की फॉर्म में ट्रेवल कर रही है. सो यू नो व्हाट इज वेवलेंथ. वेवलेंथ आई हैव टोल्ड यू इन द अर्लियर वीडियो ऑल्सो, द डिस्टेंस बिटवीन टू कंसेक्यूटिव क्रस्ट और टू कंसेक्यूटिव ट्रफ इज नोन एज वेवलेंथ. सो यहां आप देख सकते हो इस वेव के अंदर दीज आर टू कंसेक्यूटिव क्रस्ट, दिस इज फर्स्ट क्रस्ट, दिस इज सेकंड क्रस्ट. सो द डिस्टेंस बिटवीन टू कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव मतलब जो साथ साथ आने वाली, तो दीज आर टू कंसेक्यूटिव क्रस्ट एंड इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है दैट इज नोन एज वेवलेंथ एंड वेवलेंथ इज डिनोटेड बाय लैम्डा. आप यहां पे देख सकते हो इस वेव के लिए वेवलेंथ इज स्मॉल बट इस वेव के लिए वेवलेंथ इज लार्ज. सो अब हमें यही समझना है कंसेप्ट कि वेवलेंथ और साइज के ऊपर कैसे डिपेंड करती है. अगेन आई एम मेकिंग टू वेव्स, दिस इज फर्स्ट वेव एंड
this wave is associated with blue color and this is associated with red color. And here is one dust particle. This is the dust particle or you can say this is the atmospheric particles. अब आप यहाँ पे फर्स्ट चीज जो आपको देखनी है वो ये समझनी है कि ब्लू कलर एंड लाइट कलर में से जो वेवलेंथ सबसे ज्यादा जिसकी है, तो यहाँ पे इन दोनों कलर्स में से रेड की वेवलेंथ आप देख सकते हो इतनी है एंड ब्लू की वेवलेंथ ये है. तो ब्लू की वेवलेंथ सबसे कम है एंड रेड की वेवलेंथ यहाँ पे ज्यादा है. तो ये नहीं कह सकते कि सबसे ही कम है, बट आप यहाँ पे देख सकते हो वायलेट ये रेड सबसे ऊपर है एंड वायलेट सबसे नीचे है. तो रेड की वेवलेंथ होगी सबसे ज्यादा और इसकी होगी सबसे कम, वायलेट की सबसे कम, ये मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ. तो इन दोनों कलर्स में ब्लू कलर एंड रेड कलर में से रेड की वेवलेंथ ज्यादा है. सपोज जब ये रेड कलर और ये ब्लू कलर दोनों ट्रेवल कर रहे थे तो अपने पाथ में रास्ते में इनको ये डस्ट पार्टिकल मिला. जब दोनों ये इस डस्ट पार्टिकल से टकराएंगे तो क्या होगा, इस डस्ट पार्टिकल्स को मान लेती हूँ मैं यहाँ पे उठा के रख देती हूँ. तो जब ये डस्ट पार्टिकल इस ब्लू कलर के पाथ में आएगा तो क्या होगा, ब्लू कलर इसे टकरा गया. लेकिन सपोज रेड कलर के पाथ में जब आएगा तो रेड कलर कुछ ऐसे आ जाए, मतलब रेड कलर इसको क्या कर जाए, इससे इसके ऊपर से चला जाए या फिर इसके नीचे से चला जाए, रेड कलर इसे टकराएगा नहीं, क्योंकि आप देख सकते हो इसकी वेवलेंथ क्या है, ज्यादा, और इसकी वेवलेंथ क्या है, कम. या तो ये इसकी क्रस्ट से स्ट्राइक करेगा या इसकी क्रस्ट से टकराएगा या फिर इसकी ट्रफ से टकराएगा. तो होगा क्या, जैसे ही जब ये स्फेरिकल है तो जब ये लाइट रे इसके ऊपर आके फॉल होगी तो ये इसको क्या कर देगा, स्कैटर कर देगा इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में. आपको पता है आपने रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों का फिनोमेना पढ़ा है. तो ये क्या होगा, ब्लू कलर डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, स्कैटर हो जाएगा. जब हम यहाँ से खड़े होके इन दोनों कलर्स को देखेंगे मतलब, तो हमें क्या अपीयर होगा कि जो ब्लू कलर है वो तो स्कैटर हो चुका है, बिखर चुका है. हमें जो कलर अपीयर होगा वो कौन सा होगा, रेड कलर अपीयर होगा. तो आई होप आप समझ गए होंगे कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट कैसे साइज ऑफ एटमोस्फेरिक पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है. तो जिसकी वेवलेंथ ज्यादा है वो होगा लीस्ट स्कैटर्ड, मतलब सबसे कम स्कैटर होगा, अपने पाथ से डाइवर्ट नहीं होगा, मतलब नहीं बिखरेगा. लेकिन जिसकी वेवलेंथ कम है वो क्या हो जाएगा, स्कैटर हो जाएगा. सो ब्लू कलर स्कैटर्स. Why blue color scatters? Because its wavelength is small. Why red color does not scatter? Because it is of large wavelength. इसकी wavelength क्या है, ज्यादा. तो एक चीज तो हमें समझ आ गई है कि जिस color की wavelength या जिस light की wavelength ज्यादा होती है वो कम scatter करता है और जिसकी wavelength कम होती है वो सबसे ज्यादा scatter करता है. दूसरा size of the particles. जो particles small होंगे वो स्मॉल वेवलेंथ वाली लाइट को क्या करेंगे, स्कैटर करेंगे. और जो पार्टिकल्स लार्ज होंगे वही सिर्फ लार्ज वेवलेंथ वाली लाइट को क्या कर पाएंगे, स्कैटर कर पाएंगे. और आपको पता है डस्ट पार्टिकल वाटर ड्रॉपलेट्स की लार्ज साइज का होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, बहुत कम है. सो मोस्ट ऑफ द एटमोस्फेरिक पार्टिकल्स आर ऑफ स्मॉल साइज, देयरफॉर स्मॉल साइज के जो एटमोस्फेरिक पार्टिकल्स है दे विल स्कैटर द ब्लू कलर ओनली एंड रेड कलर विल बी स्कैटर्ड लीस्ट. Now this is all about the scattering of light. What is scattering of light and how this scattering of light depends on the size of the atmospheric particle and wavelength of the light. मैं ये टॉपिक आपको बहुत ज्यादा डीप में पढ़ा रही हूँ. टेंथ में इतना नहीं होता है बिकॉज हम लोग ये सेम टॉपिक ट्वेल्थ में भी करने वाले हैं. सो मैं चाहती हूँ अभी से आप प्रिपेयर हो जाए, हर चीज आपको पता हो. सो नेक्स्ट फिनोमिना, we will study some of the phenomena based on the scattering of light. You know, sky आपको blue color का appear होता है, but at the time of sunrise and sunset, जो sun हमें है वो कैसा color होता है, कैसा color का appear होता है, reddish color का appear होता है. but afternoon में हमें sun कैसा दिखाई देता है, white दिखाई देता है. हमें ऐसा तो नहीं ना कि afternoon में हमें जो sun है उसका color red appear होता है, नहीं. लेकिन sunset के time
टाइम पे सन कैसा दिखाई देता है, सनसेट के टाइम पे हमें रेडिश नजर आता है, थोड़ा थोड़ा ऑरेंज और रेड का मिक्सचर नजर आता है, तो ऐसा क्यों होता है? दूसरा, जो स्काई है वो हमें ब्लू कलर का अपीयर क्यों होता है? सो दीज आर द सम ऑफ द फिनोमेनास बेस्ड ऑन स्कैटरिंग ऑफ लाइट. सो इन दिस वीडियो वी विल स्टडी व्हाई स्काई अपीयर्स ब्लू. Sky appears blue. क्यों होता है ऐसा? This its answer is also lies in the scattering of light. That means this process is also based on the scattering of light. Second is why sun appears blue. Second is why sun appears reddish at the time of sunset and sunrise. So these are the two phenomena based on the scattering of light. So let's discuss the first. Why sun appears blue? हमें sun, sorry, sun नहीं, why sky appears blue? Sky हमें blue color का क्यों appear होता है? क्यों होता है भाई? आपको पता है जो ब्लू कलर है वो ज्यादा स्कैटर होता है, बिखरता है. तो बिखरता है तो हमारी आईज में कौन सा कलर आएगा? ब्लू कलर आएगा. यहाँ पे देखो, ये सनलाइट है. When these sunlights, that means when light rays coming from the sun falls on these atmospheric particles, so these atmospheric particles can be dust particles, can be water droplets, can be smoke particles. When these light rays falls on these particles, क्या होगा? जो ब्लू कलर होगा वो क्या हो जाएगा? स्कैटर हो जाएगा. रेड तो स्कैटर नहीं होगा, बिकॉज रेड जो है वो स्कैटर तो होगा लेकिन सबसे कम स्कैटर होगा. लेकिन जो ब्लू की स्कैटरिंग होने की जो कैपेसिटी है, ये कह दें कि जो सबसे ज्यादा स्कैटर हो रहा है वो कौन सा कलर है? ब्लू कलर है. अब ये ब्लू कलर क्या होगा? चारों डायरेक्शन में जाएगा, ऊपर भी जाएगा. ऊपर क्या है? डस्ट पार्टिकल्स है. तो ब्लू कलर अगर ऊपर की तरफ जा रहा है, जैसे सनलाइट ऊपर से आ रही है, तो सनलाइट को जो भी रास्ते में डस्ट पार्टिकल्स मिल रहे हैं उन सब से टकराने के बाद ब्लू क्या हो गया? स्कैटर हो गया. दैट मींस सारे आसमान में, स्काई में ब्लू क्या है? ब्लू ही ब्लू है, क्योंकि वो पूरा क्या हो गया है? बिखर गया है. और हम जब सब स्काई में ऊपर की तरफ देखते हैं तो हमें कैसा कलर अपीयर होता है? ब्लू कलर अपीयर होता है. अब दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं. Why sun appears reddish at the time of sunset and sunrise? ये मैंने यहाँ पे अर्थ बनाई है. अर्थ के ऊपर यहाँ पे कोई ऑब्जर्वर है, let's say मैं हो सकती हूँ, आप हो सकते हो, और सन की दो पोजीशंस बनाई है. सनसेट के टाइम पे आपको पता है जो सन की पोजीशन होती है वो नियर द होरिजन होती है, क्योंकि उस टाइम पे जब सनसेट और सनराइज जब होता है तो उस टाइम पे हमारे बीच में और सन के बीच में सबसे मैक्सिमम डिस्टेंस होता है एट द टाइम ऑफ सनराइज एंड सनसेट. लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो, एक तो ये डिस्टेंस है, दूसरा ये डिस्टेंस है. जब सन कहाँ है? सन नियरली ओवरहेड. ओवरहेड होने का मतलब है कि ये आफ्टरनून का टाइम है, जब सन बिल्कुल हमारे, ऐसे समझ लो कि बिल्कुल हमारे सर के ऊपर होता है. तो उस टाइम पे ये डिस्टेंस क्या है? लीस्ट डिस्टेंस है. लेकिन ये डिस्टेंस व्हेन सन नियर द होरिजन, दैट मींस एट द टाइम ऑफ, दिस इज द पोजीशन ऑफ द सन एट द टाइम ऑफ सनसेट एंड सनराइज. दिस डिस्टेंस इज मैक्सिमम डिस्टेंस एंड दिस डिस्टेंस इज मिनिमम डिस्टेंस. सो व्हेन लाइट फ्रॉम द सन कम्स एट द टाइम ऑफ सनराइज एंड सनसेट विल लीस्ट मिनिमम और मैक्सिमम. जब इतना लार्ज डिस्टेंस कवर करके सनलाइट आ रही है तो उसको रास्ते में बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स मिले होंगे, बहुत ज्यादा डस्ट पार्टिकल्स मिले होंगे. तो जो सबसे कम वेवलेंथ वाली लाइट है वो तो ऑलमोस्ट स्कैटर हो चुकी होंगी. जो हमारी आईज तक जो कलर पहुंचेगा वो कौन सा कलर होगा? वो सिर्फ और सिर्फ रेड कलर होगा, या फिर मिक्सचर होगा रेड का और ऑरेंज का. दैट्स वाई एट द टाइम ऑफ सनसेट एंड सनराइज सन अपीयर्स रेडिश. आप देख सकते हो जब सन से जो लाइट रेज आ रही है और ऑब्जर्वर तक पहुंच रही है तो ब्लू कलर है वो तो टोटली ही क्या हो चुका है? स्कैटर हो चुका है, क्योंकि उसकी वेवलेंथ क्या है? सबसे कम है. और वेवलेंथ सबसे कम है तो उसके स्कैटर होने के चांसेस क्या है? सबसे ज्यादा है. और यहाँ पे जो रेडिश कलर है उसकी वेवलेंथ क्या है? सबसे ज्यादा है. तो उसके स्कैटर होने के चांसेस क्या है? सबसे कम है. तो ब्लू कलर तो पीछे ही जा चुका है, स्कैटर हो चुका है. तो सिर्फ और सिर्फ जो लाइट रेस या जो कलर हमारी आईज तक पहुंच पा रहा है, दैट इज आइदर रेड और मिक्सचर ऑफ रेड और एंड ऑरेंज. दैट्स व्हाई
एट द टाइम ऑफ सनराइज एंड सनसेट सन अपीयर्स रेडिश. दूसरा यहाँ पे देखो सन कहाँ पे है, ओवरहेड में है. ओवरहेड है दैट मीन्स आफ्टरनून का टाइम है. आफ्टरनून में सन और हमारे बीच में मिनिमम डिस्टेंस है. तो मिनिमम डिस्टेंस जब होगा तो उस टाइम पे कौन सा कलर सबसे ज्यादा मतलब स्कैटर होगा, ब्लू कलर सबसे ज्यादा स्कैटर होगा. तो क्या होगा कि ब्लू का भी नंबर सबसे लास्ट में आता है. आप देखो सबसे पहले स्कैटर कौन होगा, वॉयलेट होगा, इंडिगो होगा. ब्लू जो होगा वो यहाँ पे सबसे वो भी लीस्ट स्कैटर होगा, बहुत कम स्कैटर होगा क्योंकि डिस्टेंस बहुत कम है हमारे बीच में और हमारे बीच में और सन के बीच में. अगर यही यहाँ पे होता, ये डिस्टेंस बहुत ज्यादा था तो ब्लू की भी बारी आ गई थी, वो भी स्कैटर हो चुका है. लेकिन यहाँ पे जो डिस्टेंस कम होने की वजह से ब्लू कलर है वो बहुत कम स्कैटर हुआ है, इसीलिए जो सन है वो हमें व्हाइट अपीयर होता है. क्योंकि व्हाइट तभी कोई चीज हमें अपीयर होती है, कोई लाइट या सन व्हाइट तभी अपीयर हो रहा है जब जो लाइट है दैट इज कंसिस्टिंग ऑल द कलर्स. दैट मीन्स यहाँ पे जो सन की जो पोजीशन है वो कैसी अपीयर होगी, ऑलमोस्ट व्हाइट अपीयर होगा हमें सन एट द टाइम ऑफ आफ्टरनून. तो यहाँ पे जो ब्लू कलर है वो यहाँ पे वेरी लिटिल स्कैटर हुआ है, लेकिन यहाँ पे ऑलमोस्ट ब्लू कलर क्या हो चुका है, स्कैटर हो चुका है. दैट्स व्हाई सन जो है वो रेडिश अपीयर होता है, यहाँ पे सन हमें व्हाइट अपीयर होता है. सो व्हाई सन अपीयर्स रेडिश एट द टाइम ऑफ सनसेट एंड सनराइज. So this is all about the scattering of light. So this is, here we complete our second chapter, that is human eye. If you have any doubt, you can ask me. Thank you.